हेलो नमस्ते नमस्कार सत श्री अकाल आदाब वड़कम एंड योर विद नम्रता। इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसी चीज़ जिससे कि आपका दिमाग भी तेज हो जाएगा और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आपकी याददाश्त बढ़ जाएगी। So yeah guys, without wasting any time, let's get started। आज जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है स्टूडेंट्स और सीनियर सिटीजन के लिए, क्योंकि स्टूडेंट्स की अगर मैं बात करूँ तो जब भी हम एग्ज़ाम में लिखने बैठते हैं तो हम वो एक वर्ड एक लाइन ज़रूर भूल जाते हैं, चाहे हम कितना भी लर्न करके आए हों। और रही बात सीनियर सिटीजन की, मतलब एज बढ़ते बढ़ते हमारी याददाश्त जो है वो भी कमज़ोर होती जाती है। तो यहाँ पे मेरे पास है ये माइंड शक्ति का कैप्सूल जो कि आपको काफ़ी हेल्प करेगा आपकी मेमोरी फास्ट करने में, इसके साथ ही साथ आपकी याददाश्त बढ़ाने में। तो मैं आपको बताती हूँ कि इसके फ़ायदे क्या हैं, इसमें क्या क्या डाला गया, इसे किस तरीके से लेना है, सब। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके बेनिफिट्स के बारे में। तो ये बूस्ट करता है आपके मेमोरी, कंसंट्रेशन, अटेंशन, लर्निंग एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटीज को। साथ ही ये इनहेंस करता है आपके शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म ब्रेन फंक्शन को। ये आपके ब्लड के आयरन और ऑक्सीजन के लेवल को बूस्ट करता है, जिससे कि आपका हीमोग्लोबिन अच्छा होता है, जो आपके ब्रेन के सेल्स के फंक्शन के लिए काफ़ी बेहतर रहता है। ये साथ ही इसमें डाला गया है विटामिन ए, B1, B2, B3, B6 एंड विटामिन डी। इसके साथ ही इसमें जो सबसे अच्छी चीज़ डाली गई है वो है ओमेगा 3 और ओमेगा 6। हम सबको पता है ओमेगा 3 ओमेगा 6 बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है हमारी बॉडी के लिए। हमें से बहुत लोग सेपरेटली टैबलेट्स भी लेते हैं ओमेगा के, जो कि काफ़ी अच्छा है कि इसमें ऑलरेडी इंक्लूडेड है बहुत सारे अच्छे अच्छे एलिमेंट्स के साथ। तो चलिए देख लेते हैं कि इसके इंग्रेडिएंट में क्या क्या डाला गया है। इसमें डाला गया है ब्राह्मण, शंखपुष्पी, वर्च, गोरखमुंडी, अश्वगंधा, जटामासी। ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट एलिमेंट्स है जो कि आपको हेल्प करते हैं आपके ब्रेन के कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। जैसे कि बहुत लोग को स्ट्रोक होता है जिसे ब्रेन अटैक भी बोलते हैं, वो उसे भी सॉल्व करती है। साथ ही एज बढ़ने के साथ साथ हमारी याददाश्त जो कमज़ोर होती जाती है, ये टैबलेट इन सारी प्रॉब्लमों को दूर करती है। तो चलिए मैं आपको इसे ओपन करके दिखा देती हूँ। इसमें ये टैबलेट का बॉटल है, साथ ही इसमें इंस्ट्रक्शन पेपर दिया गया है। इसमें सारी चीज़ें बताई गई हैं कि आपको किस तरीके से इसके डोज लेने हैं, टैबलेट्स लेने हैं, कब कब लेने हैं, और साथ ही इसमें टिप्स भी आपको बताया गया कि आप किस तरीके से अपने मेमोरी को बूस्ट कर सकते हैं, क्या क्या फ़ायदे हैं। मतलब इन शॉर्ट फुल डिटेल इस लिस्ट में दी गई है। तो इसमें आते हैं पूरे 60 टैबलेट्स। इसे लेना कैसे है वो मैं आपको बता देती हूँ। मॉर्निंग और इवनिंग में आफ्टर मील 2 टैबलेट्स आपको लेने हैं। अगर आप प्रेग्नेंट या ब्रेस्ट फीडिंग वुमेन है या आपको बीपी लो का कोई प्रॉब्लम है तो आपको ये टैबलेट्स नहीं लेने हैं। इसकी जो MRP है वो है 894 रुपीज़, बट आप साइट पे MRP जाके चेक करेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आपको इससे कम में ही मिलने वाला है। ये 100% नेचुरल है और ये काफ़ी अच्छा है अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है मेमोरी से रिलेटेड। तो अगर आप कोई और दवाई ले रहे हैं या कोई प्रॉब्लम है आपको, तो ये लेने से पहले आप डेफिनेटली अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट कर लें। और इसका डायरेक्ट परचेज लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। अमेजॉन पे आपको जो इसका MRP प्राइस है उससे डेफिनेटली कम मिलेगा। तो अगर आप चाहें तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया, आप डायरेक्टली जाके बाय कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे, शेयर कर दे अपने फ्रेंड्स में। मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय एंड बी स्टाइलिश।